खा रहे हो भाई संविधान कौन है? तुम देखो उसका नाम कितने दूर खा रहे हो। प्रधानमंत्री जी के मुंह से सुना। अरे तुम भी ना, संविधान कोई इंसान नहीं है बल्कि हमारी कंट्री की भी किताब है जो हमारे देश की बैकबोन है। ये हमारी राइट्स और ड्यूटीज को डिफाइन करता है। अरे इस कर्तव्य को अधिकार ही तो कहते हैं। कर्तव्य अधिकारी हमारी पहचान है, इसलिए बनता जीवन महान है। यही हमारी शान है, यही हमारी शान है, यही हमारी शान है। आज हम संविधान में लिखे प्रत्येक नागरिकों के मूल अधिकारों के बारे में बात करेंगे। हमें संविधान को समझना बहुत जरूरी है। मैं खुद इस विजन पर बिलीव करती हूँ। हमें अपनी ड्यूटीज को अच्छी तरह निभानी चाहिए और तभी अपने राइट्स के बारे में सोचना चाहिए। हाँ भाई, परंतु हमारा यह संविधान न केवल हमारे राइट्स और ड्यूटीज के बारे में बात करता है, बल्कि हमारे धर्म, संस्कृति, उसका सम्मान भी करता है और उसकी रक्षा भी करता है। अरे वो सब तो ठीक है, पर हमारे राइट्स का क्या होगा? अरे क्या होता है ये कॉन्स्टिट्यूशन जो हमें इतने राइट्स देता है, जैसे राइट्स टू स्पीच, राइट्स टू एक्सप्रेशन, राइट्स टू फ्रीडम। संविधान हमें 5 प्रकार के मौलिक अधिकार देता है। वो कौन से मौलिक अधिकार हैं जो हमें संविधान देता है? स्वतंत्रता का अधिकार। संविधान हमें जीने का अधिकार देता है। स्वतंत्रता हमें कहीं भी घूमने फिरने का अधिकार देता है। संविधान हमें किसी भी जाति या धर्म में विवाह करने का अधिकार देता है। संविधान हमें सभी प्रकार की भाषाएं बोलने का अधिकार देता है। और इन सभी अधिकारों को हमें कौन देता है? संविधान देता है, संविधान देता है। इन सभी अधिकारों को हमें कौन देता है? संविधान देता है, संविधान देता है। मतलब हमें सम्मान, स्वतंत्रता, धर्म और शिक्षा जैसे अधिकार भी मिलते हैं। हाँ बिल्कुल सही कहा। अरे भाई, अगर अधिकार की बात करेंगे तो देश कैसे आगे बढ़ेगा? पहले ये भी तो देखो प्रत्येक नागरिक के क्या क्या कर्तव्य है। एकता के सिद्धांत को बनाए रखना और उनकी रक्षा करनी चाहिए। हमें राष्ट्रगान, राष्ट्रगीत एवं राष्ट्र ध्वज का सम्मान करना चाहिए। सम्मान करना चाहिए, सम्मान करना चाहिए। कौन है? संविधान हमें किसी भी जाति या धर्म में विवाह करने का अधिकार देता है। हमें लोगों के बीच भाईचारे को बढ़ावा देना चाहिए। बढ़ावा देना चाहिए, बढ़ावा देना चाहिए। इन्हें भारत से